गाइज वेलकम टू माई अनदर व्लॉग। सो गाइज अज असीं बनाउण लगे न्यूट्री वाले चावल। सो असीं तुहानूं भी दिखाउने ने। सो गाइज हुण थोड़े चावल साफ कर रही है ते प्याज ते टमाटर भी कट्टे हुए ने ते हुण तेल पा दिता इन्ने। सो हुण असीं तुहानूं दिखावांगे कि किद्दां बनाउंदी है। सो गाइज प्याज पै गए ने, नाल ही इन्ने पाया जीरा पाउडर, हुण नमक, टमाटर पा दिते हैं। गाइस अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही तुसी मिर्च पा लेनी है। सारे अपने बेसिक मसाले ही असीं पाउने आ ते अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग तुसी सारे अपने बेसिक मसाले ही पा लेना। ते नाले असीं मैगी मसाला पाउडर पाया है, तुसी भी पा सकते हो। इहदे नाल टेस्ट बहुत ही वधिया आंदा है। सो गाइस बॉयल की हुई न्यूट्री है ते हुण असीं इहदे विच पावांगे न्यूट्री। सो गाइस न्यूट्री पै गई। न्यूट्री तो बाद तुसी आलू पाने ने। तो गाइस इसके बाद हमने इसमें वाटर ऐड करना है। चावल ऐड कर देते हैं। तो गाइस चावल बहुत टेस्टी बने ने। आज के व्लॉग का हम यहीं पर एंड करते हैं। आई होप आप सबको मेरा व्लॉग अच्छा लगा होगा। गाइस मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय गाइस।